Good morning, student. How are you? I hope you all are fine. Today we start new chapter, chapter calendar, and your content is calendar, days of the week, month of the year. So, student, a calendar is a system of organizing days purposely. This is done by giving names to period of time, typically days, weeks, month, and year. The name given to each day is known as date. Calendar has weeks: Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. This is weeks and ये सब dates हैं. And ये month है, January month का हमने लिया है. And ये year है 2021, जिसको मिला के calendar बनते हैं. और calendar से हम क्या करते हैं, किसी भी date को हम easily देख सकते हैं. कौन सा occasion कब है हम टाइमली देख सकते हैं और अपने काम को कर सकते हैं. कैलेंडर मेक्स आवर लाइफ इजी. नाउ 7 days इन ए वीक. फर्स्ट डे इज संडे, सेकेंड डे इज मंडे, थर्ड डे इज ट्यूसडे, फोर्थ डे इज वेंसडे, फिफ्थ डे इज थर्सडे एंड सिक्स डे इज फ्राइडे, सेवेंथ एंड लास्ट डे इज सैटरडे. सो 1 week इज इक्वल टू 7 days. एंड वन मंथ में कितने वीक्स होते हैं, लेट्स काउंट. देखिए 1, 2, 3, 4 फोर कॉलम है जो सारे डेज हैं. तो कितने वीक्स होते हैं 1 month में, 4 weeks होते हैं. सो 1 month इज इक्वल टू 4 weeks मोस्ट ऑफ द टाइम. सम क्वेश्चन: विच इज द फर्स्ट डे ऑफ द वीक, संडे. विच इज द लास्ट डे ऑफ द वीक, सैटरडे. Which is the fourth day of the week? Wednesday. Which is the fifth day of the week? Thursday. Now, there are 12 months in a year. First month of the year, January. Second month of the year, February. Third month of the year, March. Fourth month of the year, April. Fifth month of the year, May. Sixth month of the year, June. Seventh month of the year, July. Eighth month of the year, August. 9th month of the year, September. 10th month of the year, October. 11th month of the year, November. Last and 12th month of the year, December. So student, let's know how many days in each month. January 31 days. February has 28 or 29 days. March has 31 days. April has 30 days. May has 31 days. June has 30 days. July has 31 days. August has 31 days. September has 30 days. October has 31 days. November has 30 days. And December has 31 days. So student, do you know how many months have 31 days? Let's count. January, March, May, July, August, October, December. How many months have 31 days? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 months have 31 days. So, let's count how many months have 30 days. April, June, September, November. So, how many months have 30 days? 1, 2, 3, 4. 4 months have 30 days. And only February has 28 or 29 days. So, February is the shortest month of the year. Let's ask some question to you. Which is the first month of the year? January. Which is the last month of the year? Yes, December. Which is the 9th month of the year? September. Like that, you know very well. So, student, do you know, student, why February has 28 and 29 days? A year is the period of movement of earth around the sun.
द एग्जैक्ट टाइम ऑफ मूवमेंट ऑफ अर्थ अराउंड द सन इज 365 डेज एंड 6 आवर्स। अर्थ जो मूव करता है सन के चारों तरफ वन ईयर में वो कितना डेज लेता है कंप्लीट करने में अपनी ऑर्बिट पर? 365 डेज एंड 6 आवर्स। सो अब 6 आवर्स को तो हम डे में तो लिख नहीं सकते। अगर हमको वन डे चाहिए तो कितने आवर होने चाहिए? 24 आवर्स होने चाहिए। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, फॉर द सेक ऑफ कन्वीनियंस द ईयर इज राउंडेड ऑफ 365 डेज एंड दिस एक्स्ट्रा 6 आवर्स आर कलेक्टिवली एडेड आफ्टर एवरी 4 ईयर्स सच दैट 6 आवर्स, अगर हम 6 आवर्स को 4 टाइम्स 4 से मल्टीप्लाई कर दें तो कितना हो जाएगा? 24 आवर्स हो जाएंगे। और 24 आवर्स क्या होता है? वन डे होता है। एवरी फोर्थ ईयर में वन डे जो है ऐड हो जाता है। वैसे तो 365 डेज होते हैं वन ईयर में, लेकिन एवरी फोर्थ ईयर पर जो फोर्थ ईयर होता है उसमें वन डे ऐड हो जाते हैं। तो फोर्थ ईयर में क्या हो जाता है, कितने डेज हो जाते हैं? 366 डेज हो जाते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? लीप ईयर कहते हैं। वैसे तो जो थ्री ईयर्स होते हैं 28 डेज के होते हैं, लेकिन जो फोर्थ ईयर हो जाते हैं उसमें कितने डेज होते हैं फरवरी के मंथ में? 29 डेज होते हैं। क्या बता सकते हैं ये 2021 ईयर है, क्या ये लीप ईयर है? नहीं, क्योंकि 2021 फोर से डिवाइड नहीं होगा। जो लीप ईयर होता है वो फोर से डिवाइड हो जाता है। जैसे कि 2020, क्या ये लीप ईयर था? लेट्स चेक, क्या ये फोर से डिवाइड होता है? तो 4 5 20, वी राइट 2 ईयर, फिर 0 टाइम्स ले जाएंगे हम, 4 5 20। तो हमने क्या देखा, 2020 क्या था? लीप ईयर था। उसमें फरवरी मंथ में 29 डेज रहे होंगे। सो जो लीप ईयर होता है वो 4 से डिविजिबल होता है। फॉर एन ऑर्डिनरी ईयर द टोटल डेज आर 365 डेज। वैसे तो साधारण जो ईयर होते हैं उसमें 365 डेज होते हैं। वन वीक इज इक्वल टू 7 डेज होते हैं। सो 365 डेज आर 52 वीक्स एंड वन डे। कैसे हमें पता चला कि वन ईयर में 52 वीक्स होते हैं और वन डे होते हैं? हमने क्या किया, 365 को वन वीक में 7 डेज होते हैं तो हमने 7 से डिवाइड कर दिया, 7 5 35। अब यहाँ पे हम सब्ट्रैक्ट करेंगे 1 0, नोट डाउन 5, 7 2 14, 5 - 4 1, 1 - 1 0। सो 52 वीक्स एंड वन डे इन वन ईयर फॉर द लीप ईयर। जब लीप ईयर रहता है तो टोटल डेज कितने हो जाते हैं? 366 डेज हो जाते हैं। लीप ईयर में जो नंबर ऑफ वीक्स होते हैं 52 वीक्स होते हैं एंड 2 डेज होते हैं। तो हम कह सकते हैं वन ईयर में कितने वीक्स होते हैं? 52 वीक्स होते हैं। नाउ ए ईयर विथ 365 डेज इज कॉल्ड एन ऑर्डिनरी, वी ऑलरेडी नो दैट। एग्जाम्पल 1991, 1987, 2005, 2011 एक्सेट्रा, ये सब क्या है? ऑर्डिनरी ईयर है, जिसमें कितने डेज होते हैं? 365 डेज होते हैं। अ ईयर विथ 366 डेज इज कॉल्ड ए लीप ईयर, उस ईयर में जिस ईयर में 366 डेज होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? लीप ईयर बोलते हैं। एग्जाम्पल 1988, 1600, 2000, 2004, क्योंकि ये 4 से डिविजिबल भी है। चलिए डिवाइड करके हम देख लेते हैं। 1988 जो लीप ईयर होंगे वो 4 से डिवाइड होंगे। सो 4 का टेबल हम कितनी टाइम्स पढ़ेंगे? 19 आएगा 19 से कम, तो 4 4 16, 9 - 6 3, वी राइट 8 ईयर, 9, 4 9 36, 8 - 6 2 0, नाउ वी राइट 8 ईयर, 4 7 28, 8 - 8 0, 2 - 2 0। सो वी सी डैट ये यहाँ पे कोई भी नंबर नहीं बचा, मीन्स ये 4 से डिवाइड हो गया। तो ये क्या है? लीप ईयर है। इसी तरीके से ये सब क्या है? लीप ईयर्स हैं।
इन ए लीप ईयर द मंथ ऑफ फेबररी हैज 29 डेज। लीप ईयर में फेबररी जो मंथ होता है उसमें कितने डेज होते हैं? 29 डेज होते हैं। वाइल इन ऑर्डिनरी ईयर जो साधारण ईयर होते हैं उसमें जो फेबररी मंथ होता है उसमें कितने डेज होते हैं? 28 डेज होते हैं। नाउ डिकेड, अ डिकेड इज ए पीरियड ऑफ 10 ईयर। डिकेड क्या होता है? जिसमें कितने ईयर होते हैं? 10 ईयर होते हैं। मीन्स वन डिकेड इज इक्वल टू हाउ मेनी ईयर? 10 ईयर। सेंचुरी, द पीरियड ऑफ 100 कंसेक्यूटिव ईयर इज कॉल्ड अ सेंचुरी। ऑल्सो द ईयर डिविजिबल बाई 100 इज कॉल्ड अ सेंचुरी। सो सेंचुरी क्या होते हैं? जिसमें 100 ईयर होते हैं। मीन्स वन सेंचुरी इज इक्वल टू 100 ईयर्स। हाउ टू राइट अ डेट, द डेट ऑफ एनी डे इज रिटन यूजिंग 3 फिगर, वन फॉर द नंबर ऑफ डे, देन फॉर द मंथ एंड देन फॉर द ईयर। सो लेट अस टेक वन एग्जाम्पल, 5th June 2013 और June 5, 2013। तो 5th June 2013 है तो पहले हम डे लिखेंगे। डे कौन सा है? 5 डे है, 5th। एंड जून कौन सा मंथ है? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, 6 मंथ है। एंड ईयर कौन सा है? 2013। तो इस तरीके से हम डेट राइट कर सकते हैं। और वी कैन राइट 5.6.2013। सम इम्पॉर्टेंट डेज, 26th January रिपब्लिक डे, 15th August इंडिपेंडेंस डे, 2nd October गांधी जयंती, 5th September टीचर्स डे, 14th November चिल्ड्रेन डे, 25th December क्रिसमस डे। नाउ एग्जाम्पल, ऑब्जर्व द कैलेंडर ऑफ द ईयर 2021 ऑफ द मंथ ऑफ जनवरी एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। क्वेश्चन 1, हाउ मेनी सैटरडे आर देयर इन द मंथ ऑफ जनवरी 2021? तो हाउ मेनी सैटरडे? 1, 2, 3, 4, 5, सो 5 सैटरडे। क्वेश्चन नंबर 2, राइट द डेट फॉर 3rd Friday ऑफ जनवरी 2021। थर्ड फ्राइडे, फर्स्ट फ्राइडे, सेकेंड फ्राइडे एंड थर्ड फ्राइडे। सो वॉट इज द डेट? 15। मंथ कौन सा है? जनवरी, तो हम 1 राइट करेंगे ईयर एंड ईयर 2021। नाउ क्वेश्चन नंबर 3, राइट द डेट फॉर 2nd Thursday ऑफ जनवरी 2021। फर्स्ट थर्सडे, सेकेंड थर्सडे, तो राइट डेट राइट करेंगे 14 जनवरी, तो 1 लिखेंगे एंड वी राइट ईयर 2021। क्वेश्चन नंबर 4 है, राइट द डे फॉर द लास्ट डे ऑफ द जनवरी। जनवरी का लास्ट डे क्या है? संडे, सो वी राइट ईयर संडे। नाउ क्वेश्चन नंबर 5 है, ऑन विच डे रिपब्लिक डे फॉल? सो विच डे है? ट्यूजडे, सो वी राइट ईयर ट्यूजडे 26/1/2021। नाउ MCQs, नाउ इट्स प्रैक्टिस टाइम, चूज द करेक्ट आंसर। क्वेश्चन 1, हाउ मेनी मंथ्स इन ए ईयर हैव 30 डेज? 30 डेज के कितने मंथ होते हैं? ऑप्शन ए 7, ऑप्शन बी 9, ऑप्शन सी 4, ऑप्शन डी 12, एंड योर करेक्ट आंसर इज 4, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 2, हाउ मेनी मंथ्स इन ए ईयर हैव 31 डेज? ऑप्शन ए 7, ऑप्शन बी 9, ऑप्शन सी 4, ऑप्शन डी 12, एंड योर करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए 7। क्वेश्चन नंबर 3, द डे 3 डेज आफ्टर ट्यूजडे इज? ऑप्शन ए संडे, ऑप्शन बी फ्राइडे, ऑप्शन सी सैटरडे, ऑप्शन डी मंडे। 3 डेज आफ्टर ट्यूजडे है, वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे, कौन सा डे आया? फ्राइडे। विच ऑप्शन इज करेक्ट? ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 4 है, इफ द डे आफ्टर टुडे इज सैटरडे एंड व्हाट वाज द डे बिफोर यस्टरडे? जैसे आज टुडे है, टुमारो जो आने वाला है उसको हम क्या कहते हैं? टुमारो।
जो बीत चुका है उसे हम क्या कहते हैं? यस्टरडे। ऑप्शन ए मंडे, ऑप्शन बी वेंसडे, ऑप्शन सी थर्सडे, ऑप्शन डी संडे। इफ द डे आफ्टर टुडे इज सैटरडे, अगर आज के बाद सैटरडे है, मीन्स सैटरडे है। व्हाट वाज द डे बिफोर यस्टरडे, बिफोर यस्टरडे, यस्टरडे के पहले, ये यस्टरडे है तो यस्टरडे के पहले क्या होगा? तो यहाँ सैटरडे है तो सैटरडे के पहले फ्राइडे, फ्राइडे के पहले थर्सडे, थर्सडे के पहले वेंसडे। तो विच ऑप्शन इज करेक्ट? ऑप्शन बी वेंसडे। नाउ क्वेश्चन नंबर 5, विच इज द सेकेंड डे ऑफ द वीक? ऑप्शन ए मंडे, ऑप्शन बी वेंसडे, ऑप्शन सी ट्यूसडे, ऑप्शन डी संडे। एंड योर करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए मंडे। क्वेश्चन नंबर 6, हाउ मेनी वीक्स आर देयर इन ए मंथ? वन मंथ में कितने वीक्स होते हैं? ऑप्शन ए 4, ऑप्शन बी 6, ऑप्शन सी 5, ऑप्शन डी 8। एंड योर करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए 4। क्वेश्चन नंबर 7, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए लीप ईयर? लीप ईयर कौन सा है? ऑप्शन ए 2006, ऑप्शन बी 2008, ऑप्शन सी 2001, ऑप्शन डी 2003। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे लास्ट में 6 है, यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 3 है, जो कि 4 से डिविजिबल नहीं है। ये 8 है, 8 4 के टेबल्स में आते भी हैं। 4 1 4, 4 2 8। तो विच ऑप्शन इज करेक्ट? ऑप्शन बी 2008 इज ए लीप ईयर। नाउ क्वेश्चन नंबर 8, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए लीप ईयर? ऑप्शन ए 1984, ऑप्शन बी 1996, ऑप्शन सी 2005, ऑप्शन डी 2012। एंड योर करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी 2005, बिकॉज 2005 इज नॉट डिविजिबल बाई 4। अगर आप 4 से डिवाइड करेंगे तो ये 4 से डिवाइड नहीं होगा, कुछ ना कुछ रिमाइंडर बच जाएंगे। नाउ क्वेश्चन नंबर 9, हाउ मेनी ईयर्स आर देयर इन 1 डिकेड? ऑप्शन ए 1, ऑप्शन बी 10, ऑप्शन सी 100, ऑप्शन डी 25। एंड योर करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी 10। नाउ क्वेश्चन नंबर 10, हाउ मेनी ईयर्स आर देयर इन 1 सेंचुरी? ऑप्शन ए 1, ऑप्शन बी 10, ऑप्शन सी 100, ऑप्शन डी 25। एंड योर करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी 100। नाइट्स होमवर्क टाइम। ऑन द बेसिस ऑफ ऑब्जर्वेशन ऑफ कैलेंडर 2021, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। ये 2021 का कैलेंडर है, आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उसके आपको आंसर देने हैं। आप अपना कैलेंडर जो आपके घर में होगा वो आप यूज़ कर सकते हैं, उसको लीजिए और वर्क करिए। एंड द क्वेश्चंस इज क्वेश्चन 1, ऑन विच डे डज द ईयर एंड? क्वेश्चन 2, व्हाट इज द डे ऑन 5th दिसंबर 2021? कौन सा डे है 5th दिसंबर 2021 को? नेम द वीक डे 3 डेज आफ्टर 21st मार्च 2021। 21st मार्च के बाद 3 डे बाद कौन सा डे होगा, बता लेंगे ना? ऑन विच डे रिपब्लिक डे फॉल, ऑन विच डे इंडिपेंडेंस डे फॉल। क्वेश्चन नंबर 6, हाउ मेनी मंथ इन ए ईयर 2021 हैव 5 संडे? कितने मंथ है जिसमें 5 संडे हैं? क्वेश्चन 7 है, हाउ मेनी सैटरडे आर देयर इन द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर 2021? क्वेश्चन 8 है, राइट द डेट फॉर 3rd फ्राइडे ऑफ सेप्टेम्बर 2021। क्वेश्चन 9 है, राइट द डेट फॉर 2nd थर्सडे ऑफ नवम्बर 2021। एंड क्वेश्चन 10 है, राइट द डे फॉर द लास्ट डे ऑफ जून। जून का जो लास्ट डे है वो कौन सा डे है? आई होप यू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ कैलेंडर वेरी वेल। We will meet in next video with next content of calendar. तब तक के लिए bye. Thank you.